Namaste everyone. Thanks Ankur ji, and I'd like to thank the Center for Indic Studies, Indus University, for inviting me to deliver a talk on the topic, How Old is India? So as Ankur ji already said, how old is India? Do we really know the answer? Bharat ka jo civilizational identity hai, wo kitni purani hai? अगर हम किसी लेमन को पूछे या जो इवन दोज हु हैव स्टडीड हिस्ट्री एज अ स्पेशलाइजेशन उनको भी पूछे तो लमसम वो बता पाएंगे कि जो सिविलाइजेशन है वो वैदिक काल से शुरू होती है, हमारी जो भारतीय सिविलाइजेशन, और वैदिक काल के बाद अनेकों डायनेस्टीज रूल करती है. तो वैदिक काल का जो कालक्रम है, द क्रोनोलॉजी है, जो टाइमलाइन है, वो बताया गया है 1500 BCE to 600 BCE. तो 1500 BCE का मतलब अभी 2021 चल रही है, इसका मतलब 3500 years old ही बताते हैं, according to the Western historical narratives, according to our own many secular and communist historians, and according to mainstream media and many who have done research, they all tell this particular date, 1500 to 600 BCE. And if you search in Google or in Wikipedia, you will come across this particular timeline as the start of the Indian civilization, that is the Vedic era. But is this timeline correct? जो हम लाखों लोगों में, करोड़ों लोगों में, जो हम युद्ध हम लोग पढ़ के academic books में हम लोग जो ये पढ़ते हैं 1500 BCE, ये क्या सही? No. अगर हम लिटरेरी एविडेंसेस की बात करते हैं, अगर हम आर्कियोलॉजिकल एविडेंसेस की बात करते हैं, तो ये हजारों साल और आगे. सो अनेकों रिसर्च हुआ है इसमें, जैसे फॉर एग्जांपल नीलेश नीलकंठ ओक जी है, वेदवीर आर्य जी है, प्रफुल्ल मिंत की है, इस तरह अनेकों जो रिसर्चर्स है उन्होंने एक उनके हिसाब से जो भी एस्ट्रोनॉमिकल कैलकुलेशंस है उसके हिसाब से टाइमलाइन सेट किया है. एंड फ्यू रिसर्चर्स जो है अलोंग विद द आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशंस, जो इंस्क्रिप्शंस है, एपिग्राफ्स है, और एस्ट्रोनॉमिकल कैलकुलेशंस है, उसके साथ साथ जो जियोलॉजिकल इवैल्यूएशंस है, और भी अनेकों जो एविडेंसेस है उसके ऊपर बेस्ड करके दे हैव कम टू ए पर्टिकुलर टाइमलाइन रिगार्डिंग द वैदिक एरा. तो और एक बात, जो वैदिक एरा के बाद अगर 1500 BCE कहते हैं, 1500 टू 600 BCE, तो रामायण और महाभारत इवेंट्स कब हुए? बिकॉज द रामायण एंड द महाभारत आर बोथ हिस्टोरिकल इवेंट्स. सो इफ द वैदिक एरा एंडेड इन 600 BCE, सो व्हेन डिड द रामायण इवेंट्स टेक प्लेस? व्हेन डिड द महाभारत इवेंट्स टेक प्लेस? वैदिक पीरियड रूल्ड भारतवर्ष. And for example, I'd like to take the quote Vedvir Arya ji. He has done a lot of research on the chronological the timeline of India civilization, and he has come to around 15,000 to 14,000 BCE as the Vedic period. So it's a Vedic period according to literary evidences start at least 17,000 years ago. So where is this 3,500 years and where is this 17,000 years? So thereafter the Ramayana events took place and then the Mahabharata events took place. Otherwise our mainstream media narratives and our Western historians, they consider Ramayana and Mahabharata events as mythology. But we have lot of evidences, both literary and archaeological, and otherwise there are many geological proofs that prove that Ramayana and Mahabharata events are true. True historical events. So after the Vedic era, the Ramayana events took place around 8,000 years ago. Thereafter, the Mahabharata events took place around 5,500 years ago. And thereafter, so many dynasties ruled India. And during the last 1,400 years, India has seen
witnessed a number of attacks by Islamic invaders followed by the British. And during this 1400 years of loot, plunder, genocide committed by the Islamic invaders, including the British, and the destruction of heritage sites, etc., we Indians have still survived as a civilization. India is the oldest surviving civilization in the world. और अनेकों जो सभ्यता रह चुके हैं विदेशों में, all of the civilizations perished due to invasions, but India survived. So why India survived? इसका भी अनेकों इसका कारण है. Number one is the cultural connect, जो cultural continuity right from the ancient period till the modern times, and the resistance offered by our warrior ancestors from each and every corner of Bharat over a period of 1400 years. So they never stopped. So the freedom we enjoy today is at the cost of the martyrdom of lakhs of our dharmic warriors over a period of 1400 years. So we'll talk about the dharmic warriors aspect tomorrow. So we'll come back to the timeline about the chronology or about the antiquity of Bharat. So how old is India? So I have explained a little bit about the literary aspects. 1,000 years old, approximately. So according to archaeological evidences, how old is India? Again, if you go by the archaeological timeline, then it is thousands and thousands, in fact, several lakhs years old. For example, when we go by, when we draw examples from excavation, let us go back to the, let us take the example of the Narmada River Valley excavations. So Narmada River Valley ho, Saraswati River Valley ho, Indus River Belt, or is tarah aneko jo river valleys mein jo civilizations रेमनेंट्स पाए गए हैं, आर्टिफैक्ट्स पाए गए हैं, और रेमनेंट्स पाए गए हैं भारत के अनेकों जगहों में. सो दिस प्रूव, दिस आर्टिफैक्ट्स, दिस एक्सकवेशंस प्रूव हाउ एडवांस्ड आवर सिविलाइजेशन वाज सम थाउजेंड्स एंड थाउजेंड्स ऑफ इयर्स अगो. जब नर्मदा रिवर बेल्ट में एक्सकवेशंस की बात करते हैं, तो वहां एक होमो इरेक्टस स्कल पाया गया. इट इज द स्कल ऑफ ए लेडी एजेड 20 इयर्स, और इस स्कल का नाम नर्मदा नेंसिस रखा गया है बाय द आर्कियोलॉजिस्ट्स. तो अकॉर्डिंग टू द आर्कियोलॉजिस्ट हु डिस्कवर्ड द नर्मदा नेंसिस होमो इरेक्टस स्कल, द टाइमलाइन ऑफ द स्कल इज अराउंड 6 लाख to 7 लाख ईयर्स ओल्ड. So we have read in our science books about Lucy, that our ancestor, we all have come from Africa. But if further excavations are carried out in various parts of the country, we may come across more such proofs. Concept, the very perspective of how we think about our past, our ancient past, or where we originated from. And Narmada River Belt mein aur bhi kafi sare aise artifacts paaye gaye hain jo ki 50,000 purana hai. Chahe wo fossils ho, animals ka hi ho, aur jo Homo erectus skull ke bare mein jo bataye, uske alawa bhi aur bhi kafi sare artifacts paaye gaye hain. Aur iske baad Narmada River Belt ज्वालापुरम, ये ज्वालापुरम आंध्र प्रदेश में स्थित है. तो ज्वालापुरम में एक्सकवेशंस के दौरान अराउंड 3000 ओवर 3000 आर्टिफैक्ट्स पाए गए हैं, और ये जो आर्टिफैक्ट्स है, दिस आर्टिफैक्ट्स डेट बैक टू 75,000 इयर्स टू 1.5 लाख इयर्स.
वहां जो हमारे एंसेस्टर्स थे वहां दे यूज्ड जो भी हंटिंग के लिए या जो भी थोड़ा बहुत एग्रीकल्चर प्लांटेशन के लिए थोड़ा बहुत जो भी इक्विपमेंट्स यूज इन ज्वालापुरम, तो उस ज्वालापुरम में जो आर्टिफैक्ट्स पाए गए थे उसमें दे फाउंड हीप्स ऑफ द टोबा इरप्शन वॉल्केनिक एशेस. हुआ था वो अराउंड 75,000 ईयर्स एगो हुआ था इन इंडोनेशिया. और आप सोचिए कहां ज्वालापुरम है आंध्र प्रदेश और कहां इंडोनेशिया. तो तोबा जो वोल्केनो है वो 75,000 ईयर्स पुराना जो वो वोल्केनिक एक कैटास्ट्रोफी हुआ था उसके वजह से काफी लोग जो है वो चाहे ह्यूमंस हो एनिमल्स हो वो बहुत नुकसान हुआ था उस दौरान. और उसी का ऐश जो है ज्वालापुरम में पाए गए थे. तो उसी से हमारा ये जो टाइमलाइन है इसका हम अनुमान लगा सकते हैं. तो जो आर्कियोलॉजिस्ट थे जिन्होंने वहां एक्सकवेशंस में थे प्रेजेंट, उन लोगों ने और भी आर्टिफैक्ट्स ऐसे पाए गए जो इससे भी तोबा वोल्केनिक इरप्शन का टाइम से भी और पुराना है, अनदर 75,000 years to 1.5 lakh years old का artifacts वहां से मिले थे इन ज्वालापुरम. देश में अनेकों जगहों में केव्स है, केव पेंटिंग्स मिले जाते हैं. जैसे फॉर एग्जाम्पल छत्तीसगढ़ में एक यूएफओ का चित्र पाया गया है इन केव्स फ्यू डिकेड्स बैक. और भीमबेटका इन मध्य प्रदेश एक ऐसे जगह है जो 10 किलोमीटर की एरिया में अराउंड 750 रॉक शेल्टर्स है. और ये 750 रॉक शेल्टर्स में से कई रॉक शेल्टर्स में ऐसे पेंटिंग्स पाए एंड पेंटिंग्स डेटिंग बैक फ्रॉम द मिडिल मेडिवल एरा टू अराउंड 1 lakh years. तो यहाँ भीमबेटका केव्स में जो रॉक शेल्टर नंबर 10 में एक नटराजा का पेंटिंग भी पाया गया है. तो नटराजा की जो पेंटिंग है वो जो रिसर्चर्स है उन्होंने ये मेसोलिथिक एरा में इसका डेटिंग दिया है. तो मेसोलिथिक एरा का जो टाइमलाइन है वो अकॉर्डिंग टू द एशियन कंटेक्स्ट ये 8000 इयर्स टू 20000 इयर्स के अंदर है मेसोलिथिक एरा. नटराजा का पेंटिंग जो है वो एटलीस्ट इट इज 8000 इयर्स टू 20000 इयर्स ओल्ड द पेंटिंग. तो इससे एक और एक हमारा सनातन जो धर्म का एक और पर्सपेक्टिव हमें जानने को मिलती है कि शिवा वर्स वर्शिप्ड इन दैट एरिया सम 8000 टू 20000 इयर्स एगो. वो पेंटिंग प्रूव्स इट. अभी वो पेंटिंग और बहुत सारे जो पेंटिंग वो वहां मतलब पेंटिंग जो है वो धीरे धीरे वो खराब हो रही है. और द गवर्नमेंट ऑफ इंडिया द आर्कियोलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया शुड अंडरटेक मेजर्स टू प्रोटेक्ट दिस पेंटिंग्स फ्रॉम फर्दर डिके. तो हमारी यहाँ एक नैरेटिव चलाया गया है इन एकेडमिक्स, आज भी पढ़ाए जाते हैं इन द एकेडमिक्स और मेन स्ट्रीम जो मीडिया है उसमें भी. और हमारे देश में लाखों ऐसे यूथ जो है ऑलरेडी ब्रेन वॉश्ड हो चुके हैं और वो है आर्यन इन्वेजन थ्योरी. तो पहले आर्यन इन्वेजन थ्योरी बताया गया, उसके बाद आर्यन माइग्रेशन थ्योरी. बिकॉज इन्वेजन का कोई प्रूफ नहीं मिला तो उनका ये जब प्रूफ नहीं मिला तो वो माइग्रेशन थ्योरी में बदल दिया. सो आर्यन इन्वेजन थ्योरी आर्यन माइग्रेशन थ्योरी एक ही है. तो इसको जो वेस्टर्न हिस्टोरियंस ने दे क्रिएटेड दिस फेक थ्योरी टू एस्पेशली द ब्रिटिशर्स दे क्रिएटेड दिस फेक थ्योरी टू शो टू द वर्ल्ड दैट लाइक द आर्यंस हु केम टू इंडिया अराउंड 1500 BCE. अकॉर्डिंग टू द एरियन इन्वर्जन थ्योरी या माइग्रेशन थ्योरी जो
एरियन जो है वो बाहर से आए हैं और माउंटेन माउंटेनियस रीजन्स को क्रॉस करते हुए इंडस वैली की तरफ वो घुसे और दे ब्रॉट अलोंग हॉर्सेस एंड चैरियट्स. दे केम इन हॉर्स ड्रोन चैरियट्स और वो भी उसका टाइमलाइन दिया गया 1500 BCE. तो अगर जैसे कि मैंने भीमबेटका केव्स के बारे में बात किया है द पेंटिंग्स के बारे में, तो वहां जो पेंटिंग्स कुछ पेंटिंग्स ऐसे है हॉर्सेस का है और इस इन पेंटिंग्स का डेटिंग जो है सेवरल थाउजेंड इयर्स है. और जो एरियन इन्वेजन थ्योरी के अनुसार जो भी हॉर्सेस लाए गए हैं वो 3500 ईयर्स से ज्यादा नहीं है, लेकिन जो पेंटिंग्स भीमबेटका केव्स में है ऑफ हॉर्सेस वो उससे भी काफी हजारों साल ज्यादा पुराना है. और राजस्थान गुजरात में ऐसे कई जगहों में हॉर्स बोन्स पाए गए हैं एक्सकवेशन के दौरान. तो मिशेल डेनिनो ने इसके ऊपर काफी रिसर्च किया है. तो ये हॉर्स बोन्स जो पाए गए हैं ये भी जो एरियन इन्वेजन थ्योरी का जो है तो इट इज ओल्डर देन व्हाट द एरियन इन्विजन थियोरी एसर्ट्स. तो एरियन इन्विजन थियोरी का और एक था कि चैरियट्स वो लोग लाए गए भारत में. वो चैरियट्स पहले बने नहीं थे, एरियंस लोगों ने बाहर से लाया और उसके बाद ही ये चैरियट्स यहाँ यूज किया गया. लेकिन ये भी जो रिसेंट एक्सकवेशन हुए थे इन द इंडस वैली साइट ऑफ सिनोली, वहां के जो चैरियट पाए गए हैं वो भी हॉर्स ड्रोन और डेटिंग बैक टू एटलीस्ट 4000 to 4500 ईयर्स ओल्ड. तो 3500 to 4000 और इवन 5000 ईयर्स तक वो पुराना हो सकता है. और इससे भी प्रूवन होता है कि जो एरियन इन्वेजन थ्योरी एक फेक थ्योरी है. चैरियट्स तो ऑलरेडी भारत में थे, हॉर्स भी ऑलरेडी भारत में थे. अगर हम वेदों की बात करते हैं तो वेदस में अनेकों टाइम हंड्रेड्स ऑफ टाइम अश्व की जिक्र की गई है. और रामायण काल में हमारे बहुत सारे ऐसे एग्जांपल्स हैं जो हॉर्सेस यूज किए गए थे इन वार इन जैसे फ्रॉम फॉर ट्रांसपोर्टेशन फॉर मूविंग फ्रॉम वन प्लेस टू अनदर. और इवन जो कई कई थे कोई कई कई यूज टू बी द चैरियटियर ऑफ राजा दशरथ इन बैटलफील्ड. एक बार राजा दशरथ ही एनकाउंटर्ड इन बैटल अगेंस्ट संबरासुरा और उस बैटल में वन एरो ऑफ संबरासुरा पियर्स्ड इनटू दशरथ्स चेस्ट थ्रू हिज आर्मर. और इट वाज द प्रेजेंस ऑफ माइंड ऑफ रानी कैकेयी हु वाज द चैरियटियर इन दैट बैटल ऑफ राजा दशरथ. तो कैकेयी ने ठीक ड्यू टू हर प्रेजेंस ऑफ माइंड सी टेक टू अवे दशरथ अवे फ्रॉम द बैटलफील्ड एंड गेव हिम मेडिकल अटेंशन, जिसकी वजह से दशरथ कुड बी सेव्ड. तो वहां भी हॉर्स का जिक्र है. और जो हम आज के दिन में जीटी रोड का नाम हम सुनते हैं, ऐसा कहा जाता है हम इतिहास के किताबों में अगर में ये लिखा गया कि सेरसा सूरी ने जीटी रोड बनाया है, ही कंस्ट्रक्टेड द जीटी रोड. लेकिन जीटी रोड जो है पहले ये उत्तरापथा के नाम से जाना जाता था. वो महाभारत काल में भी था, रामायण काल में भी था, उसके पहले भी था. तो गांधार जो देश था अफगानिस्तान आज के, तो वहां से गांधारी जो है शी केम टू हस्तिनापुर जो आज के हरियाणा में है. तो हरियाणा उत्तर प्रदेश एरिया में. तो ये जो एक नैरेटिव सेट किया गया है एरियन इन्वेजन थ्योरी और बहुत सारे ऐसे जो थ्योरी, ये सारे फेक है. तो ये इसका अनेकों प्रूफ्स है टू डिबंक. और भी एंटीक्विटी के बारे में बात करते हैं तो सरस्वती रिवर बेल्ट, इंडस वैली रिवर बेल्ट. तो सरस्वती रिवर बेल्ट में जो भी आर्टिफैक्ट्स और जो भी रेमनेंट्स पाए गए हैं एक एडवांस्ड हैबिटेट का, दैट डेट्स बैक जो इंडस वैली और सरस्वती कंबाइंड की अगर हम जो भी एक्सकवेशन हुए हैं, चाहे वो इरिगेशन सिस्टम्स हो, जैसे धोलावीरा में आप ए चेन ऑफ वाटर रिजर्वायर्स और इरिगेशन सिस्टम्स, और किस तरह उस दौरान
किस तरह फ्लड को भी कंट्रोल किया जाता था और ड्राउट भी होने नहीं दिया जाते थे। इतना एडवांस्ड टेक्नोलॉजी यूज करके वो सारे वाटर मैनेजमेंट सिस्टम्स सेटअप, द एंशिएंट इंडियन सेटअप एक्सीलेंट वाटर मैनेजमेंट सिस्टम्स, तो ड्राउट भी नहीं होने देते थे और फ्लड भी कंट्रोल थे। आज के दिन में आप कितने भी आप क्वालिफाइड और बड़े इंजीनियर्स हमारे देश में है, लेकिन आज के दिन भी फ्लड और ड्राउट एक बहुत बड़ा एक कंसर्न है। लेकिन एंशियंट इंडिया में जैसे इंदस एंड सरस्वती रिवर बेल्ट में ऐसे काफी सारे ऐसे जो वाटर मैनेजमेंट सिस्टम्स का प्रूफ मिलता है जो हजारों साल पुराना है, एटलीस्ट फ्रॉम 3000 ईयर्स टू 9000 ईयर्स। और जब हम वाटर रिजर्वायर्स की बात करते हैं तो ये सरस्वती और इंदस रिवर बेल्ट के अलावा भी एक ये किलारी है साउथ इंडिया में, किलारी में भी इसका प्रूफ पाया गया है। उड़ीसा में असुरगढ़ पोर्ट में एक्सकवेशंस हुए थे, वहां भी एडवांस्ड वाटर मैनेजमेंट सिस्टम्स का प्रमाण पाया गया है। और असुरगढ़ पोर्ट उड़ीसा एरिया में जो रेमनेंट्स पाए गए हैं एक एडवांस्ड सिविलाइजेशन के डेटिंग बैक टू सम 2500 टू 3500 ईयर्स ओल्ड, वहां टाइल्स पाए गए हैं जो इवन रोड्स और घर के अंदर भी टाइल्स यूज किए गए हैं, इवन रोड्स वर टाइल्ड। तब आप इमेजिन कर सकते हैं कि उस इस दौरान सम 2500 टू 3500 ईयर्स एगो किस तरह से लोग वहां इतना एडवांस्ड एक हमसे भी और एडवांस थे अगर हम कहें तो। तो सरस्वती रिवर बेल्ट में बहुत सारे ऐसे आर्टिफैक्ट्स पाए गए हैं जो एटलीस्ट ज्यादा से ज्यादा जो सिनोली में जो चैरियट एक्सकवेटेड हुए थे जो मिले थे, उसके अलावा रॉयल बारियल ग्राउंड्स भी मिले थे जहां वॉरियर्स को दफनाए गए थे और उन वॉरियर्स के साथ द वेपन्स वर आल्सो कैप्ट नियर देम। तो उसमें लेडी वॉरियर्स भी थे और मेल वॉरियर्स भी थे। उसमें लेडी वॉरियर्स जो थे उनके साथ में जो वेपन्स वो लोग यूज करते थे इन बैटल फील्ड वो भी रखा गया है। तो ये प्रूवन है, रिसेंटली ये एक्सकवेटेड हुए हैं और ये डेट ये जो है जो भी ये बरियल रॉयल बरियल ग्राउंड्स जो एक्सकवेटेड हुए हैं डेट्स बैक टू सम 3500 टू 4500 ईयर्स। तो इसे हम ये अनुमान लगा सकते हैं कि 3500 साल से 4500 साल पहले वुमेन इक्वली played an instrumental role in the battlefield. तो men की तरह women also participated in battles. जो आज के दिन में एक जो feminism के नाम में एक narrative set किया गया कि women were not empowered in ancient and medieval India. लेकिन अनेकों ऐसा proof से जैसे literary texts के अनुसार ऋग्वेदिक text और Vedas में अनेकों ladies ने contribute किया है. They contributed verses in the Vedas like Gargayi, Maitreyi. और वैदिक काल में एक वॉरियर का नाम उल्लेख होता है, उनका नाम है विश्वला। तो विश्वला ने बैटलफील्ड में उन्होंने एक शील उंडेड वन ऑफ आर लेग्स वेरी बैडली इन बैटल। तो वो आज के दिन में जो प्रोस्थेसिस के नाम से हम लोग जो जानते हैं वो उस दौरान वैदिक काल में वो हुआ था। एक आर्टिफिशियल लेग के साथ शी अगेन continued with her battlefield exploits. और ये ऋग्वेदिक एरा के टाइम का था। तो आप इसका टाइमलाइन जो मैंने स्टार्टिंग में बताया था तो एटलीस्ट ये 14,000 ईयर्स से 17,000 ईयर्स के दौरान की बात है ये विश्वला का। और जो गार्गई मैत्रेयी और भी जो भी वुमेन स्कॉलर्स है who contributed their contributed verses in the Vedas. तो हम सब राम सेतु के बारे में हम सभी जानते हैं और बहुत कुछ महीने पहले इनफैक्ट लास्ट ईयर आई थिंक किस तरह अमेरिकन साइंटिस्ट्स ने वहाँ रिसर्च किए हैं और उन लोगों ने ये डेट लाइन ये टाइमलाइन दिया है कि दिस द राम सेतु इज एटलीस्ट 6000 टू 8000 ईयर्स ओल्ड और ये मैन मेड है, ये नेचुरल नहीं है। इस तभी यह प्रूवन होता है कि एंशियंट इंडियंस ने किस तरह एक सेतु ब्रिज बनाए थे
कनेक्टिंग कंट्रीज, और राम के बानर सेना उस सेतु को बनाकर वहां गए थे लंका टू ब्रिंग सीता, टू फाइट अगेंस्ट रावणा एंड ब्रिंग बैक सीता. और जब हम द्वारका रीजन और गल्फ ऑफ कैंदे में अंडर वाटर सी एक्सकवेशन हुए थे, और द्वारका रीजन में भी काफी एक्सकवेशन हुए थे. उस एक्सकवेशन के दौरान जो भी आर्टिफैक्ट्स और जो भी रेमनेंट्स पाए गए हैं, बिल्डिंग्स का हो या कई सारे ऐसे आर्टिफैक्ट्स दैट डेट्स बैक फ्रॉम 4000 टू 12000 ईयर्स. और एक केव है एडक्कल केव्स इन केरला. ये माना जाता है कि लव और कुश ने वहां समय बिताए थे इन दैट पर्टिकुलर एरिया. और एडक्कल केव्स में एक पेंटिंग, काफी सारे पेंटिंग पाए गए हैं जो कि 8000 साल से भी ज्यादा पुराना है, और फ्रॉम 2000 इयर्स टू 8000 इयर्स. और वहां एक पेंटिंग पाया गया है जो कि इंदस वैली जो बेल्ट है वहां के एक पेंटिंग के साथ वो काफी मिलजुल है. और थोड़ा देर पहले मैंने किलारी के बारे में बात किया. किलारी में कुछ दिन पहले एक न्यूज में आया था कि वहां के जो पॉटरी पाए गए थे, वहां उस पॉटरी में नैनो टेक्नोलॉजी यूज हुआ था. नैनो टेक्नोलॉजी सम 2500 टू 3500 इयर्स एगो. वो जो नैनो टेक्नोलॉजी यूज किया था, आज के दिन में जो हम नैनो टेक्नोलॉजी यूज करते हैं उससे भी और ज्यादा एडवांस था उस दौरान. तो ये किलारी का जो एक्सकवेशन है ये मतलब ये स्थगित कर दिया गया है. और जो हैबिटेट है, द हैबिटेट ऑफ किलारी इज एज बिग एज हरप्पा एंड मोहनजोदारो. अगर वो एक्सकवेशन कंटिन्यू करते हैं तो हमें बहुत सारे और जानकारी मिल सकती है रिगार्डिंग आवर एंशियंट पास्ट इन दैट पर्टिकुलर रीजन, इन एस्पेशली साउथ इंडिया. और लेकिन देश में कोने कोने में ऐसे एक्सकवेशन होना चाहिए, लेकिन ज्यादातर ये सारे एक्सकवेशन हैव स्टॉप्ड. और मेनली मेजरली मोस्ट ऑफ द रिसर्चेस आर बेस्ड ओनली ऑन द इंदस वैली रिवर बेल्ट, के इंदस वैली को ही, और इंदस वैली रिवर बेल्ट को ही ज्यादा इंपॉर्टेंस इसीलिए दिया जाता है कि क्योंकि इसके साथ एरियन इन्वेजन, एरियन माइग्रेशन थ्योरी भी इंटरलिंक्ड रखते हैं by the western historians, including our few of our own historians. So isiliye jaise ki hum from the citizens side hum log pressurize kar sakte hai ki jo bhi excavation jahan jahan sthagit kar diya gaya hai, chahe kilari ho, chahe asurgarh area mein ho, aur aneko jagah hai, even in uttar pradesh mein hastinapur jo jagah hai wahan ek pandav tila hai. पांडव टीला में जो एक्सकवेशन हुए थे वो अराउंड 1950s में हुए थे एक ही बार. उस एक्सकवेशन, पांडव टीला एक्सकवेशन में जो आर्कियोलॉजिस्ट बीबी लाल, उनको इस साल पद्म विभूषण से उनको ऑनर किया गया, लिस्ट में है उनका नाम. तो डॉक्टर बीबी लाल ही वॉज वो आर्कियोलॉजिस्ट है, और उनके अंडर में वो एक्सकवेशन हुए थे. तो बीबी लाल जी ने एक महाभारत एरा और महाभारत आर्टिफैक्ट्स के ऊपर एक किताब लिखी है. एंड वॉट एवर रेमनेंट्स दैट बीबी लाल डिस्कवर्ड इन द पांडव टीला एक्सकवेटेड साइट, वो बहुत ही ज्यादा मिलती है जो भी उन्होंने वो लिखा है महाभारत के बारे में, महाभारत के बारे में. तो पांडव टीला में एक्सकवेशन वो स्टॉप हुआ है. और जब हम लोग, मैंने जैसे ज्यादातर जो भी एक्सकवेटेड साइट है, मैंने और माय हस्बैंड योगादित्य सिंह रावल वी विजिटेड मोस्ट ऑफ दिस एक्सकवेटेड साइट्स. तो जब पांडव टीला में हम लोग विजिट किए थे तो वहाँ ऐसे बताया जाता है जो लोकलाइट्स कि यहाँ बहुत कुछ और मिल सकता है. तो इसी तरह वहां भी एक्सकवेशन स्टॉप है. तो ये द एक्सकवेशन बी कंटिन्यूड बाय द एएसआई. तो मे बी एज सिटीजंस वी कैन प्रेशराइज. और जब हम एंशिएंट इंडिया के बारे में बात करते हैं तो हमारे यहाँ अनेकों यूनिवर्सिटीज हुआ करते थे. तक्षशिला यूनिवर्सिटी, शारदा यूनिवर्सिटी जो कश्मीर में है, तक्षशिला तो अभी इंडिया में नहीं है, और इवन जो शारदा पीठ जो है वो पीओके में है. इवन जो शारदा पीठ एक शक्तिपीठ है, महाशक्तिपीठ है, वहाँ इवन पूजा जो है काफी डिकेड्स इंडिपेंडेंस के बाद से ही वो पूजा वहाँ स्टॉप्ड है.
एंड द कम्प्लीट एरिया इज इन रूइंस. वहाँ कुछ मेनी सेंचुरीज अगो इवन आदि शंकराचार्य जी ऑल्सो स्टडीड इन दैट यूनिवर्सिटी, इन शारदा यूनिवर्सिटी. और शारदा यूनिवर्सिटी, तक्षशिला यूनिवर्सिटी एंड जो नालंदा यूनिवर्सिटी, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी, इन सब यूनिवर्सिटीज में स्टूडेंट्स फ्रॉम अक्रॉस द वर्ल्ड केम एंड स्टडीड. और बहुत सारे ऐसे यूनिवर्सिटीज जो है, एंशियंट यूनिवर्सिटीज है, वो डिस्ट्रॉय कर दिए गए. और जो मैन्युस्क्रिप्ट्स जो थे यूनिवर्सिटी लाइब्रेरीज में, वो भी जला दिए गए. तो जिसके कारण जो भी बहुत सारे अवेलेबल हमारे पास रिकॉर्ड्स हुआ करते थे, वो सब डिस्ट्रॉय हो चुके हैं. तो हमारे पास आज जो भी एविडेंसेस है, बहुत लिमिटेड है. अगर ये इस्लामिक इन्वेडर्स ने वो डिस्ट्रॉय नहीं किया होता, अगर वो मैन्युस्क्रिप्ट्स जलाए नहीं होते, अगर वो यूनिवर्सिटीज भी अगर डिस्ट्रॉय नहीं किया होता, तो आज हमारे पास लिविंग एविडेंसेस ऑफ आवर एंटीक्विटी बोले, या अबाउट आवर एंशंट जो पीरियड है, उसके बारे में हमारे पास और भी बहुत सारे प्रूफ्स होते. और जब हम दूसरी फील्ड की बात करते हैं, जैसे कि साइंस हो, एस्ट्रोनॉमी हो, एस्ट्रोलॉजी हो, इवन मेडिसिन, फिजिक्स, इन सब में एंशियंट इंडियंस ने बहुत कंट्रीब्यूट किया है. आज बहुत सारे जो इन्वेंशंस है, जो भी हमारे एंशियंट इंडियन ऋषिज ने, साइंटिस्ट ने जो भी आविष्कार किया है, बहुत सारे ये वेस्टर्नर्स ने अपने नाम पे पेटेंट कर लिया है और वो इन्वेंशन उन्हीं के नाम से आज जाना जाता है. फॉर एग्जांपल, आर्यभट्टा ने सम 5100 इयर्स एगो, दिस इज अकॉर्डिंग टू द बुक क्रोनोलॉजी ऑफ इंडिया बाय बीरबीर आर्य. क्योंकि यहाँ भी मैं एक बताना चाहूंगी कि बहुत सारे जो हमारे इतिहास में क्रोनोलॉजी जो है, वो 1500 BC के अनुसार से क्रोनोलॉजी सेट किया गया है. 1500 BC में ही इंडियन सिविलाइजेशन स्टार्ट हुआ है, द वैदिक सिविलाइजेशन. उसके बाद बाकी जो डायनेस्टीज हुए हैं, उसके अकॉर्डिंगली जो डिस्टॉर्टेड टाइमलाइन है, 1500 BC जो डिस्टॉर्टेड टाइमलाइन है, उसी के अनुसार सारे जो डेटिंग्स है, वो सारे उस डिस्टॉर्टेड टाइमलाइन के अकॉर्डिंग ही सेट किया गया है. तो जो आर्यभट्ट का जो टाइमलाइन है, वो भी डिस्टॉर्टेड है, जो आज हम टेक्स्ट बुक्स में या एकेडमिक्स में जो भी हम पढ़ते हैं. तो जो भी ये जो बहुत सारे जो डायनेस्टीज का टाइमलाइन है, वो वैदिर आर्य जी ने अपनी किताब में बहुत अच्छी तरह से वो डिस्क्राइब किया है बेस्ड ऑन ए नंबर ऑफ एविडेंसेस, इंक्लूडिंग एपिग्राफ्स एंड इंस्क्रिप्शंस. तो आर्यभट्ट जो है 5100 ईयर्स पहले उन्होंने प्लैनेट्स के बारे में बताया, दैट दे रिवॉल्व अराउंड द सन, और जो है अपने ही एक्सिस पे रोटेट करते हैं, ये भी उन्होंने 5100 साल पहले बताया था. चीजें बताई जो आज के दिन में, और उन्होंने जो भी कुछ कैलकुलेशंस किया है, लाइक द लेंथ ऑफ द डे और ये सब जो कैलकुलेशन है आज के दिन, आज में जो भी कैलकुलेशन है उसके साथ मिलता है. और जब हम मेडिसिन की बात करते हैं, तो फिर सुश्रुता के बारे में हम लोग जानते हैं, कुछ लोग नहीं भी जानते होंगे, लेकिन ज्यादातर लोग हम जानते हैं. तो ही इज कंसिडर्ड द फादर ऑफ सर्जरी. ये बात तो इवन वेस्टर्नर्स भी ये एक्नोलेज करते हैं. तो सुश्रुता ने कम से कम 1210 टाइप्स ऑफ इलनेसेस एंड देयर क्योर उन्होंने डिस्क्राइब किया है. और जो भी प्लास्टिक सर्जरीज है और अनेकों टाइप ऑफ सर्जरीज है, ही स्टार्टेड द ट्रेंड. एंड सुश्रुता जो है, अकॉर्डिंग टू द बुक क्रोनोलॉजी ऑफ इंडिया, उनका टाइमलाइन है अराउंड 3600 ईयर्स एगो. तो इसके अलावा भी अगर हम ऐसे, तो बहुत सारे ऐसे प्रूफ्स है. इसके अलावा भी अगर हम हिस्ट्री इन स्टोन के बारे में बात करते हैं, हिस्ट्री इन स्टोन कहे तो जो भी हमारे पास एंशियंट एंड मेडिवल एरा टेंपल्स है स्प्रेड अक्रॉस द लेंथ एंड ब्रेथ ऑफ द कंट्री, फोर्ट्स एंड फोर्ट्रेसेस है जो काफी सेंचुरीज ओल्ड है, इन सब फोर्ट्स एंड फोर्ट्रेसेस में और ये जो एंशियंट एंड मेडिवल एरा टेंपल्स है, इसमें हमें उस दौरान के काफी
सेवरल सेंचुरीज एगो किस तरह लाइफस्टाइल था, किस तरह का वेपन्स यूज किए गए थे, या अनेकों इस तरह से की चीजें हमें जानने को मिलता है फ्रॉम दिस एंशियंट एंड मेडिवल एरा टेम्पल्स. मैं इसमें एक एग्जाम्पल देना चाहूंगी, जैसे कि एंशियंट गुरुकुल सिस्टम, इसके बारे में हमें मैं और मेरे हस्बैंड युगादित्य सिंह रावल, हमें पता चला कि कदवाहा एक जगह है इन मध्य प्रदेश, वहाँ एक गुरुकुल है जो कई सौ साल पुराना है. तो हम वहाँ गए तो वहाँ वी वर सरप्राइज्ड कि वो थ्री स्टोरीड गुरुकुल, और जो टॉप जो फर्स्ट फ्लोर है और टॉप फ्लोर है उसमें टॉयलेट्स है. तो आज के दिन में हम कई सौ साल 12वीं शताब्दी 13वीं शताब्दी की जो 9th सेंचुरी से लेकर 12th सेंचुरी तक के कुछ ऐसे टॉयलेट जो फर्स्ट फ्लोर में सेकंड फ्लोर में भी है, ये हम विश्वास नहीं कर सकते हैं. लेकिन हम जब देखेंगे, जब ये प्रूफ है, तब हम विश्वास कर सकते हैं. तो ये जो आज के दिन जो एडवांस टॉयलेट सिस्टम है उस दौरान भी था, और वो जो गुरुकुल जो था इट वॉज डिस्ट्रॉयड बाय द इस्लामिक इन्वेडर्स, और वहाँ एक शिव की टेम्पल भी थे वो चूना से ढका गया था ताकि लोग उसको ना देख पाए, एंड मस्जिद वॉज इरेक्टेड देयर. लेकिन बाद में वो जो टेम्पल है वो चूना हटा के वो टेम्पल फिर से निकाला गया खोद के, एंड वर्शिपिंग कंटिन्यूज देयर. तो उस गुरुकुल के ज्यादातर इंफॉर्मेशन एक रनोर इंस्क्रिप्शन में पाया गया है, और उसी गुरुकुल एरिया में और उस टेम्पल एरिया में इंस्क्रिप्शंस पाए गए हैं, जो इंस्क्रिप्शंस के अनुसार हमें बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलती है. फॉर एग्जांपल, पहले क्या था जो राजाएं थे, आज हमें बहुत सारे ऐसे एंशियंट एंड मेडिवल एरिया टेम्पल्स थाउजेंड्स एंड लैक्स में पाए जाते हैं अक्रॉस दी कंट्री. ये टेम्पल्स का मेंटेनेंस जो होता था वो राजाओं ने क्या करता था, ज्यादातर ये दे डोनेटेड विलेजेस टू द टेम्पल अथॉरिटी, ताकि वो जो विलेजेस से जो रेवेन्यू कलेक्ट होता था उसी से टेम्पल की मेंटेनेंस होती थी. ठीक इसी तरह जो गुरुकुल हमें जो इंस्क्रिप्शन का प्रूफ मिला था, तो उस इंस्क्रिप्शन में लिखा हुआ है कि उनकिन राजाओं ने वहां डोनेट किया है, कौन कौन से विलेजेस डोनेट किया है, और उन्हीं विलेजेस का जो रेवेन्यू अर्न होता था उसी से वो टेम्पल को ना ही मेंटेन किया गया था, बल्कि वो गुरुकुल में स्टूडेंट्स को वहां मतलब वहां पढ़ाई करते थे फ्री ऑफ कॉस्ट. तो ये एक छोटी छोटी एग्जांपल्स है. तो और जो एंशियंट एंड मेडिवल एरा टेम्पल्स है अक्रॉस द कंट्री, वहां अनेकों ऐसे कार्विंग्स है जो हमें बताते हैं कि उस दौरान की पहनावा कैसे थी, उस दौरान के अगर युद्ध होते थे युद्ध में वॉर वेपन्स क्या होती थी, उस दौरान युद्ध में कौन सा जो एनिमल्स है दैट टुक पार्ट इन द बैटल फील्ड लाइक हॉर्सेस एंड एलिफेंट्स, और कई सारे ऐसे कार्विंग्स है जो दिखाते हैं कि इवन वुमेन आर सीन प्रैक्टिसिंग द आर्ट ऑफ वॉरफेयर, प्रैक्टिसिंग जिम्नास्टिक्स, राइटिंग और कुछ कुछ लिखते हुए. तो ये सब स्टोन में एक ये प्रूफ है कि एंशियंट इंडियंस वेर सो एडवांस्ड इन एवरी फील्ड ऑफ लाइफ इंक्लूडिंग वुमेन. तो जब हम एंटीक्विटी के बारे में बात करते हैं, हाउ ओल्ड इज इंडिया, तो अगर इन द ट्रू सेंस ऑफ द टर्म हम ये बता सकते हैं कि जब ये लैंडमार्क बने और उसके बाद जो भारतवर्ष का जो इतिहास है अनेकों लाखों साल पुराना है, और जो भी एक्सकवेशंस है उसके अनुसार, अगर लिटरेरी जो रिटन एविडेंसेस के अनुसार अगर हम एंटीक्विटी इंडिया के एंटीक्विटी की बात करते हैं, तो मोर देन 17,000 ईयर्स ओल्ड, जो कि हम लोग डिस्टोर्टेड वर्जन में जो हम ये 3,500 ईयर्स ओल्ड ही बताते हैं, उससे वो डिस्टोर्शंस को हमें डिबंक करना है बेस्ड ऑन दिस प्रूफ्स. हमारे इतिहास के बारे में जो झूठ फैलाया गया है, ये तो जो हुआ वो हुआ, लेकिन अब हम इस बारे में कहाँ हैं? I mean, हमारी नेक्स्ट जनरेशन को रियलिटी के बारे में बताने के हमारे कौन से प्रयास किए जा रहे हैं? जो प्रयास की बात अगर करते हैं, इट शुड स्टार्ट राइट फ्रॉम एवरी होम. हर घर घर में ये प्रयास करेंगे तो पूरा देश बदल जाएगा, क्योंकि एकेडमिक्स
में अगर जो सिलेबस है हिस्ट्री जो है बहुत ही ज्यादा डिस्टोर्टेड है, आर्कियोलॉजी का तो कोई जगह है ही नहीं जो आर्कियोलॉजिकल एक्सकवेशन एपिग्राफ्स जिसके थ्रू हमें बहुत सारा जानकारी मिलती है, वो उसका तो जगह है ही नहीं। इवन यूपीएससी एग्जाम्स में क्वेश्चंस ऐसे पूछा जाता है कि जो इंडियन हिस्टोरियोग्राफी है वो एक इस्लामिक हेरिटेज है। तो जो हिस्ट्री टेक्स्ट बुक्स में 80-90% ऑफ द मटेरियल आर बेस्ड ओनली ऑन द ग्लोरी ऑफ इन्वेडर्स, और जो इन्वेडर्स ने बहुत ज्यादा मॉन्यूमेंट्स तो नहीं बनाया, बहुत सारे जो इन लोगों ने बनाया वो भी एग्जिस्टिंग जो भी मंदिर थे या फोर्ट थे वो सब तोड़ तार के उसी के ऊपर बनाए थे जो भी, लेकिन प्रोफ्यूसली उसी उन्हीं ये जो मॉन्यूमेंट से ये बताया जाता है, जबकि आर्किटेक्चरल मार्वल्स का इतने एक से बढ़कर एक हजारों लाखों मंदिरें है अक्रॉस द कंट्री जिसका मतलब आर्किटेक्चरल जो एक्सीलेंस है वो किसी और जगह के जो स्ट्रक्चर्स है उसके साथ कंपेयर किया नहीं जा सकता। जो वर्ल्ड में 7 wonders की बात करते हैं, या तो हजारों वंडर्स है इन इंडिया जो एंशियंट एंड मेडिवल एरा टेम्पल्स की कार्विंग्स के थ्रू हम लोग देखने को मिलता है, तो लेकिन ये सब हमारे इतिहास की जो टेक्स्ट बुक्स है इसमें बिल्कुल जिक्र नहीं है। इवन हमारे जो वॉरियर्स ऑफ द सॉइल है इसके बारे में जिक्र नहीं है। तो यूपीएससी जो यूपीएससी के लिए जो ब्यूरोक्रेट्स जो आज है आईएएस ऑफिसर्स जो यूपीएससी एग्जाम्स देकर, वो भी आईएएस ऑफिसर बनने से पहले वो पूरा कंप्लीटली ब्रेन वॉश्ड हो जाते हैं सारे डिस्टोर्टेड हिस्टोरिकल नैरेटिव्स पढ़कर। तो घर घर में ये हम एक मुहिम चला सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल जो मैंने सेफन सोर्ड्स लिखा है और जो रिसर्च है विजिटिंग एंशियंट एंड मेडिवल एरा टेम्पल साइट्स फोर्ट्स एंड फोर्ट्रेसेस कलेक्टिंग इन्फॉर्मेशन फ्रॉम इंस्क्रिप्शंस और जो भी लिटरेरी रेफरेंसेस जो भी है अवेलेबल है वो सब पढ़कर, और इवन हिस्टोरिकल जो फोकलोर है वो भी सुनकर, लोगों से मिलकर जो बहुत सारे हमारे वॉरियर्स है उनके डिसेंडेंट्स अभी भी जिंदे है, तो उनसे मिलकर इवन आज के जो फ्रीडम फाइटर्स है अनेको सर्वाइविंग फ्रीडम फाइटर्स रहती है उनसे मैंने मिली हूँ। तो इससे जो हम मटेरियल मैंने और मेरे हस्बैंड के साथ मिलकर जो मटेरियल कलेक्ट किया है, तो वी हैव ब्रॉट इट इन द फॉर्मेट ऑफ अ बुक दैट इज सेफन सोर्ड्स। टेम्पल्स के ऊपर भी किताबें आएंगी, इट इज बिकॉज ऑफ द कोरोना थिंग वी कुड नॉट कंटिन्यू आवर रिसर्च विजिट्स, जिसके वजह से अभी थोड़ा सा स्टॉप हुआ है, लेकिन सेफन सोर्ड्स का जो वॉल्यूम्स है अनेकों वॉल्यूम्स आएंगे वन आफ्टर द अदर। तो जो सेफन सोर्ड्स का जो 52 एपिसोड्स ऑफ वेलर है वो अगर सारे एपिसोड्स एक किताब की 52 एपिसोड्स भी अगर एक चाइल्ड को एक टीनेजर को एक यूथ को उनके वो पढ़ेंगे तो ही विल फील प्राउड फॉर आवर एंसेस्टर्स, और हमारे भारत का जो हेरिटेज है हमारा जो एंसेस्ट्री है ही विल फील प्राउड, क्योंकि हमारे दिमाग में तो ज्यादातर जो है ज्यादा पूछते हैं हमारा हिस्ट्री में क्या है, कुछ भी नहीं है, हम तो गुलाम थे हजारों साल से भी ज्यादा, तो हमारा कोई इतिहास है ही नहीं। क्योंकि इसी तरह हमारे जो मैंने एकेडमिक टेक्स्ट बुक्स में इसी तरह दिखाया गया है, तो ऑलरेडी ब्रेन वॉश्ड है लाखों करोड़ों में, तो वो ब्रेन वॉश्ड जो हो चुके हैं उसको हम वापस कैसे ला सकते हैं या आगे की जनरेशन को हम लोग कैसे ठीक कर सकते हैं। अगर एकेडमिक लेवल पर नहीं हो सकता है लेकिन घर घर में ये हो सकता है। हम लोग जो ये स्टोरीज ऑफ वेलर है हमारे जो एंशियंट मेडिवल एरा टेम्पल्स है इवन जो एक्सकैवेटेड साइट्स है और एंशियंट मेडिवल एरा टेम्पल्स है वहां भी हम लोग ले जा सकते हैं, जो हमारे बच्चे हैं और यूथ है उनको ले जा सकते हैं ताकि वो दे कैन सी द हिस्ट्री इन स्टोन, तो उसी से उन लोगों को काफी सारा और इंस्पिरेशन मिलेगी। तो इस तरह का काम हम लोग कर सकते हैं जब तक एकेडमिक लेवल पे सिलेबस चेंज नहीं होती है। As you said, even the latest archaeological evidence date our civilization back to 15,000-20,000 years. But our itihas like Ramayan mentioned that our Puranic characters like Dashrath and Ram lived for 60,000 years or 1,10,000 years. How do we explain and reconcile these figures? उसके जैसे कि बहुत सारे एग्जेजरेटेड जो टाइमलाइन की है बहुत सारे एग्जेजरेशन भी है
और जो हमारे आस्था से अगर हम बात करते हैं तो हम इसको लाखों साल या लाखों साल बियॉन्ड भी हम लोग जा सकते हैं, वो सच भी हो सकता है। लेकिन जैसे कि उन्हें महाभारत और रामायण में जो टेक्सचुअल एविडेंस में जो भी नक्षत्रों का जिक्र किया गया है, सोलर एंड लूनर एक्लिप्स का जिक्र किया गया है उस समय की, और एस्ट्रोनॉमिकल जो भी एविडेंसेस टेक्स्ट में ही है इन रामायण एंड महाभारत, वो सब एस्ट्रोनॉमिकल कैलकुलेशंस के अनुसार फिर ये टाइमलाइन जो अनेकों रिसर्च हो रही है, जैसे कि मैंने एक एग्जांपल लिया था श्री वेदवीर आर्य जी का, तो उनका भी ये सब सारे उन्हीं रामायण में ही जो भी अवेलेबल एविडेंस है एस्ट्रोनॉमिकल उसके ऊपर भी मतलब कैलकुलेट करके वो टाइमलाइन निकाले गए हैं। तो इसका भी जो है बहुत सही तरीके से अगर लोगों तक पहुंचा पाते हैं तभी जाके वो नैरेटिव भी एक नैरेटिव चेंज हो सकती है। And the question is, why is the beginning of our civilization set around 3500 by the Marxist historians? एक तो ये है कि वर्ल्ड जो क्रोनोलॉजी है, वर्ल्ड क्रोनोलॉजी के अनुसार इंडियन क्रोनोलॉजी भी सेट किया गया है। तो जैसे कि मेसोपोटामिया हो, बेबीलोनियन सिविलाइजेशन, मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन और भी जैसे इजिप्शियन सिविलाइजेशन है, उसके टाइमलाइन के अकॉर्डिंगली ही जो इंडियन सिविलाइजेशन का टाइमलाइन सेट किया गया है विदाउट एनी एविडेंस, विदाउट जो एविडेंस की बात, नॉट कंसल्ट एनी आर्कियोलॉजिकल जो भी प्रूफ है, डिड नॉट कंसल्ट दैट ऑल्सो, एंड जस्ट लाइक दैट जो वर्ल्ड क्रोनोलॉजी के हिसाब से उन लोगों ने इंडियन क्रोनोलॉजी सेट किया है, ताकि यह दिखाना है कि नहीं, हमारा सिविलाइजेशन दूसरे सिविलाइजेशन से मतलब उससे ज्यादा पुराना नहीं है। तो लेकिन जो हमारे रिसर्चर्स ने अनेकों जो एविडेंसेस पाए हैं इंस्क्रिप्शंस और एपिग्राफ्स में, और जो भी एक्सकवेशंस हुए हैं, कार्बन डेटिंग हुए हैं जो भी आर्टिफैक्ट्स का, उससे ये प्रूवन होता है। लेकिन ये सब सारा जो एविडेंसेस है हम लोगों तक कैसे पहुंचा सकते हैं, वर्ल्ड तक कैसे पहुंचा सकते हैं, जिन्होंने वर्ल्ड हिस्ट्री बनाया, जिन्होंने ये टाइमलाइन सेट किया है, उनका उनको पहुंचाना है ये सब। तो ये इंटर यूनिवर्सिटी जो इंटरनेशनल सेमिनार्स इंटर यूनिवर्सिटी के बीच में जब ये सब डिस्कशंस होगी, हम जो हमारा जो एविडेंसेस है वो हम उनको दिखाएंगे, प्रूवन जो है दिखाएंगे, तब जाके थोड़ा नैरेटिव चेंज हो सकती है। लेकिन जब तक ये नहीं होता है तब तक इसी तरह चलती रहेंगी। मैम, जब मैं अपने दोस्तों के साथ बात करता हूँ, उनको ये प्रूफ करने का कोशिश करता हूँ कि आर्यन इन्वेजन थ्योरी इज एक्चुअली बोगस, वो ये एविडेंस मतलब वो ये आर्ग्यूमेंट देते हैं कि जो जो मतलब संस्कृत जो प्रोटोटाइप लैंग्वेज था, जिससे मतलब इंडो यूरोपियन प्रोटोटाइप जो लैंग्वेज था उससे जो पूरा इंग्लिश ये सब निकल के आया है। तो मैम उसमें जैसे कि मैम इंग्लिश में और संस्कृत में बहुत सारे सिमिलरिटीज है, तो मैम वो ये कहते हैं कि मैम रशियन और संस्कृत में बहुत सारे सिमिलरिटीज है, तो मैम वो ये कहते हैं कि वहां से आर्यंस आए हैं। एक्चुअली जो संस्कृत जो है, संस्कृत भाषाओं में से ही अनेकों भाषा जो है, क्योंकि जो माइग्रेशन हुए थे भारत से, आउट ऑफ इंडिया थ्योरी जो हम कहते हैं, भारत से ही अनेकों जगहों में माइग्रेशन हुए थे, अमेरिका से लेकर रशिया और काफी यूरोप में और पर्शिया में, फ्रांस में, तो ये भारत से काफी माइग्रेशन हुए थे। तो मेरी एक वेबसाइट है mindyourmyglory.com, वहाँ एक आर्टिकल है किस तरह से जो संस्कृत से किस तरह बहुत सारे इंडो यूरोपियन लैंग्वेजेस संस्कृत से ही मतलब वो बेस बनाए गए हैं, संस्कृत ही बेस बनाए गए हैं। तो उसका क्योंकि ये एक्सप्लेनेशन बहुत इट विल टेक टाइम, तो वहाँ एक पर्टिकुलरली इस टॉपिक पे ही एक आर्टिकल है किस तरह से संस्कृत से ही बहुत सारे लैंग्वेजेस इवॉल्व हुए हैं, और जो इसका रिसर्चर है वो विम बोर्सबूम है। विम बोर्सबूम, ही इज अ डच और आयरलैंड या कनाडा में रहते हैं।
क्या नाम बताया आपने मैम? विम बोर्सबूम। ओके, तो उनका एक आर्टिकल है माइंड या माई ग्लोरी, तो उनका रिसर्च है, तो उन्होंने बताया किस तरह संस्कृत से ही इवॉल्व हुए हैं काफी सारे यूरोपियन लैंग्वेजेस।